हेलो एवरीवन, मेरा नाम है नाशिद सिद्दीकी और आप लोग देख रहे हैं ऑटो फोकस इंडिया। और आज मैं आया हुआ हूँ अपने घर के पास वाले जावा शोरूम में। सीधा जावा बाइक्स कैसी लगती है एंड क्या क्या प्राइजेस हैं, क्या मॉडल्स अवेलेबल हैं एंड क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो चलिए इसका वीडियो अब शुरू करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं जावा का रिव्यू। सबसे पहले जो सबसे चीपेस्ट ऑफरिंग है जावा के शोरूम में, सो दैट इज़ दिस इज़ द जावा 42 हेली स्टील कलर। And as you can see, it looks totally fantastic and it looks very different as you can see. जो आप इसके अंदर देख रहे हैं, गोल्डन पिन स्ट्राइपिंग हर जगह पे दी हुई है विद द स्टील कलर, दैट इज़ मैट सैटिन मैट कलर। इट लुक्स वेरी प्रीमियम एंड वेरी गुड इन पर्सन। एंड अगर आप इसका ओवरऑल प्रोफाइल देखते हैं बाइक का, तो ये काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है बाइक। तो जैसे आप हेली स्टील कलर देख रहे हैं, सो इसके अंदर आप देखते हैं कि इसके अंदर आपको सारे सिल्वर एक्सेंट्स मिलेंगे। जो ब्लैक एक्सेंट वाले वेरिएंट्स है उसके लिए मैं बाद में आपको बताऊंगा, पहले अपने इस बाइक को कवर करते हैं। सो इसके अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल एज यू कैन सी, क्रोम एंड सिल्वर का काफ़ी ज़्यादा काम किया गया है। सो चलिए अब टायर्स की बात कर लेते हैं। सो अगर आप टायर्स देखते हैं तो इसके अंदर आपको MRF के ज़ापर टायर्स मिलेंगे। एंड अगर हम रिम साइज़ की बात करें तो दिस इज़ 90x90 एंड 18 इंचज़ के रिम साइज़ में। वहीं अगर आप पीछे आ जाते हैं, सो यू कैन सी द बैक टायर इज़ अ बिट फैटर एंड एज यू कैन सी दिस इज़ 120x80 एंड 17 इंचज़ के आपको स्पोक रिम्स मिलते हैं। दिस इज़ ट्यूब टायर। सो इससे आपकी ऑफ रोड कैपेबिलिटीज़ बढ़ जाती है, बिकॉज एज यू नो, अगर एलॉय व्हील्स अगर आप ऑफ रोडिंग के लिए निकलें, अगर आप कहीं बाहर हैं, रिमोट प्लेस में है, एंड एलॉय व्हील्स अगर बेंड हो जाते हैं तो उसको रिपेयर करना बहुत मुश्किल होता है। बट अगर आपके स्पोक व्हील्स में कोई प्रॉब्लम होती है तो आप एक सिंगुलर स्पोक को खोल के उसको रिपेयर कर सकते हैं। सो ये चीज़ है जो जावा को काफ़ी ज़्यादा एक टूरर बनाती है। साथ में अगर आप इसके अंदर अटेंशन टू डिटेल्स देखेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो टैंक कैप है ये मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। दिस इज़ जावा मोटरसाइकिल्स, ये यहाँ पे एम्बोस किया गया है एंड एक काफ़ी रेट्रो लुक है। द होल कंपनी इज़ बेस्ड ऑन अ रेट्रो लुक। जो जावा में पहले जो आती थी, इन लोगों ने पूरी कोशिश की है कि जावा को उसी तरीके से रखा जाए। एंड जैसा कि आप देखते हैं यहाँ पे भी जावा की ब्रांडिंग। साथ में अगर आप मीटर देखते हैं तो दिस इज़ द इन्वर्टेड मीटर, जिसके अंदर आपकी जो नीडल है ये इन्वर्टेड काम करती है। साथ में अगर आप स्विचेस की बात करूं मैं, तो स्विचेस की क्वालिटी भी मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी। चलिए अब अगर हम इंजन की बात कर लेते हैं, दिस इज़ 293cc लिक्विड कूल्ड FI इंजन एंड इट हैज़ डुअल एग्जॉस्ट एज यू कैन सी, जो कि मुझको इस बाइक में काफ़ी ज़्यादा पसंद है, बिकॉज इस प्राइस रेंज में आपको डुअल एग्जॉस्ट कोई भी और बाइक में नहीं मिलता है। एंड इसका काफ़ी एक सिग्नेचर साउंड है जो मैं आपको ज़रूर बाद में सुनाऊँगा। साथ में चलिए अगर हम सीट्स की बात करते हैं तो दिस इज़ सिंगल सीट, जो कि एकदम फ्लैट सीट है। सो आपको राइड करने में कोई इश्यूज़ नहीं होगा। साथ में यहाँ पे जावा की स्पेसिफिक डिज़ाइंस है। साथ में आप अगर देखते हैं तो सीट की कुशनिंग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी सॉफ्ट है एंड आपको लॉन्ग ट्रैवल करने में कोई इसमें इशू नहीं आएगा। साथ में आपको पीछे भी जावा का एम्बोस्ड बैजिंग मिलता है एंड आपको कॉन्ट्रास्ट स्टिचिंग मिलता है यहाँ पे। मैं बताना चाहूँगा कि जावा की जो भी बाइक्स है, इसमें आपका डुअल चैनल ABS मिलता है एज स्टैंडर्ड एंड सब में आपको डबल डिस्क मिलती है, किसी में भी सिंगल डिस्क नहीं है। एवरी बाइक ओवर हियर इज़ डबल डिस्क एज यू कैन सी। एंड ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा एंड काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है आज की मोटरसाइकिल कम्युनिटी में, बिकॉज़ ये होना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं आपको इस मॉडल के बारे में बात करूँ तो दिस इज़ डुअल चैनल ABS हेली स्टील कलर एंड इसका जो प्राइस है आपको ऑन रोड 2,11,482 रुपीज़ में मिल जाएगा। दैट इज़ ऑन रोड प्राइस इन कोलकाता। सो ये मेरे हिसाब से काफ़ी स्टील डील है एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है मेरे को ये बाइक। इसी के बगल में जो एक बाइक खड़ी है, दैट इज़ दिस द जावा 42 इन गैलेक्टिक ग्रीन कलर। सो अगर आप ये कलर देखते हैं, अगर मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं तो आई एम बिट कंफ्यूज, बिकॉज जावा में इतने सारे कलर ऑप्शन है जो कि मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद है। जावा में इतने सारे कलर ऑप्शन है इसको चूज़ करने को कि आपको एक बार में कम से कम 3 से 4 कलर पसंद आने वाले हैं एंड यू विल एंड अप गेटिंग वेरी कन्फ्यूज कि आपको कौन सा कलर लेना चाहिए या कौन सा नहीं लेना चाहिए। सो दिस बाइक इज़ टोटली डिफरेंट एंड ये काफ़ी अच्छा मैट ग्रीन कलर में आती है। एंड जावा ने मैट कलर का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया है एज यू कैन सी विद द गोल्डन पिन स्ट्राइप्स ऑल ओवर द बाइक एंड यहाँ पे एम्बोस्ड जावा की बैजिंग जो कि गोल्डन कलर में आती है। आप इसी गैलेक्टिक ग्रीन कलर की बाइक का अगर आप ओवरऑल लुक देखते हैं तो ये लुक काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है बाइक देखने में। एंड मुझे पर्सनली ये कलर काफ़ी ज़्यादा पसंद है। गैलेक्टिक ग्रीन कलर की बात करें तो इसका ऑन रोड प्राइस इन कोलकाता इज़ 2,17,006 रुपीज़, जो कि काफ़ी अच्छा कलर है एंड काफ़ी ज़्यादा ग्रेट डील है इस कलर के हिसाब से। इट लुक्स वेरी प्रीमियम एंड वेरी फैंटास्टिक एज यू कैन सी। सो चलिए अब बात करते हैं दूसरी जो नेक्स्ट आपकी बाइक यहाँ पे आती है, दैट इज़ द जावा क्लासिक।
एंड ये बाइक का एक अलग ही लुक है, एक अलग ही डिफरेंट है एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छी बाइक है अगर मैं आपको इसको ठीक से एक्सप्लेन करूँ तो। सो अगर आप इस जावा को अगर आप सामने से देखते हैं तो ये बाइक काफ़ी ज़्यादा अलग लगती है एंड काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट लगती है। जैसा कि अगर आप इसके पेंट स्कीम की बात करूँ, एंड दिस इज़ मेटालिक ब्लैक कलर अलॉन्ग विद द गोल्डन पिन स्ट्राइप्स जो कि हर जगह पे आपको दी हुई है। सो इस बाइक का अगर मैं कलर कॉम्बिनेशन की बात करूँ तो आपको ब्लैक, गोल्डन एंड क्रोम फिनिश की ओवरऑल आपको डिज़ाइन मिलती है जो कि काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट लगती है देखने में। साथ ही साथ अगर मैं इसके क्लासिक के अंदर अगर आपको मैं दूसरे फीचर्स की बात करूँ, सो इसके अंदर आप टैंक देखते हैं जो कि क्रोम फिनिश है, अगेन जावा की ब्रांडिंग जो कि काफ़ी ज़्यादा मुझको पसंद है, दैट इज़ ऑल्सो इन गोल्डन। साथ में इसमें टैंक कैप देखते हैं तो दिस इज़ ऑल्सो वेरी डिफरेंट, दिस इज़ इन गोल्डन कलर विच लुक सुपर प्रीमियम। एंड साथ ही में अगर आप इसका कंसोल देखते हैं, मीटर देखते हैं, सो दिस इज़ ऑल्सो गोल्डन with golden needles and everything which looks very retro and very good design actually from Java। अगर मैं इसके ओवरऑल लुक की बात करूं जावा क्लासिक की, तो फिर आप ये चीज़ देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट बाइक है एंड काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुकिंग मोटरसाइकिल है। साथ में जो जावा का सिग्नेचर जो डिज़ाइन था दैट इज़ दिस हॉर्न, वो भी आपको फ्रंट में वैसे ही मिलता है जैसे जावा की रेट्रो बाइक्स में मिलता था, दैट इज़ ऑल्सो इन क्रोम एंड गोल्डन फिनिश। साथ में अगर आप इसको ओवरऑल देखते हैं तो ये बाइक काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट लगती है एंड काफ़ी ज़्यादा यूनिक है ये बाइक एंड काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है सामने देखने में एंड इट इज़ ऑब्वियसली अ हेड टर्नर अगर आप इसको देखते हैं सामने कभी जाते हुए। अगर आप अटेंशन टू डिटेल्स की बात करूँ तो फिर अगर आप इनका इंजन भी देखते हैं, मोस्टली जो बाइक्स होती है उसके अंदर जो इंजन होता है कंपनीज ज़्यादा इंजन पे ध्यान नहीं देती है बिकॉज इट इज़ अ फंक्शनल पार्ट रादर दैन अ कॉस्मेटिक पार्ट, बट जावा ने ये चीज़ का भी काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखा है कि इट इंडीड ब्लेंड्स विद द डिज़ाइन, जो जावा एक डिज़ाइन लैंग्वेज कैरी करती है। एज यू कैन सी जावा की ब्रांडिंग यहाँ पे है एंड एक बड़ा सा जावा का लोगो यहाँ पे है। साथ में अगर आप इसका हेड देखते हैं इसका, सो दिस इज़ इन मैट सिल्वर कलर जिसके अंदर आपको छोटे छोटे मेटालिक पर्ल्स देखने को मिलते हैं, सो विच लुक्स वेरी प्रीमियम इन अ जावा मोटरसाइकिल एंड ये चीज़ मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद है बिकॉज इट इज़ ऑल अबाउट द अटेंशन टू डिटेल इन दिस मोटरसाइकिल्स विच मेक देम वेरी डिफरेंट फ्रॉम अदर मोटरसाइकिल्स। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, क्रोम फिनिश हर जगह पे दी हुई है, गोल्डन पिन स्ट्राइपिंग, दिस इज़ गोल्डन एंड दिस वन इज़ ऑल्सो गोल्डन, सो दिस लुक्स सुपर प्रीमियम। साथ में अगर आपको मैं ग्रिप्स की बात करूँ तो यहाँ पे भी आपको जावा की ब्रांडिंग मिलती है एंड ग्रिप्स का शेप भी काफ़ी डिफरेंट है। साथ में जो बार एंड है दीज आर ऑल्सो क्रोम एंड अगर मैं मिरर्स की बात करूँ सो दिस इज़ ऑल्सो क्रोम जिसका डिज़ाइन काफ़ी थोड़ा सा डिफरेंट दिया हुआ है। सो मैंने एक चीज़ ज़रूर नोटिस की है जावा की बाइक्स में कि उसमें वो लोग काफ़ी सारी चीज़ों पे स्किप कर सकते थे, बट इंस्टेड उन लोगों ने काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ का ध्यान रखा है कि उनकी बाइक डिफरेंट दिखे, जावा की बाइक डिफरेंट दिखे और सारी मोटरसाइकिल से, एंड इसके हिसाब से उन लोगों ने काफ़ी ज़्यादा अटेंशन टू डिटेल दिया है अपनी बाइक्स में। जावा की मोटरसाइकिल्स में एक और चीज़ जो पसंद है दैट इज़ दिस की, यहाँ पे आपको जावा की की लगाने को मिलती है एंड जावा की एज यू कैन सी इज़ रेट्रो लुकिंग अगेन। एंड साथ ही में अगर मैं नीचे की बात करूँ सो दिस इज़ द रेडिएटर गार्ड एंड मेरे को ये चीज़ इनकी काफ़ी ज़्यादा पसंद है बिकॉज ये जो नेट शेप इन्होंने रेडिएटर में दिया है दैट इज़ वेरी गुड एंड साथ में आपको नीचे एक सम्प गार्ड मिलता है। सो अगर मैं जावा क्लासिक के प्राइजेस की बात करूँ, दिस इज़ द ब्लैक एंड ग्रे कलर, सो इसका आपको ऑन रोड पड़ेगा 2,25,900 रुपीज़ एंड इसका जो दूसरा कलर आता है दैट इज़ मरून, जिसमें आपको ये चीज़ जो जहाँ पे भी ब्लैक है ये आपको मरून में मिलता है, तो उसका अगर आप ऑन रोड प्राइस देखते हैं तो आपको 2,27,093 रुपीज़ का पड़ता है। सो चलिए अब सुनते हैं जावा 42 का एग्जॉस्ट नोट। सो जैसा कि सर अभी चालू कर रहे हैं उसको स्विच। So this was my review of the Java Classic and the Java 42 एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है सो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऑल्सो वॉच माई पार्ट 2 फॉर द Java 42 2.1 एंड द Java Indian Army Special Edition एंड वॉच द पार्ट 3 फॉर Java Perak। See you next time.